दोस्तों, आज हमने एक ऐसा पानी पूरी का मशीन बनाया है जिसकी पूरी सिस्टम एक एटीएम मशीन जैसी है। इस मशीन को बनाने में हमें पूरे 6 महीने लगे हैं। तो आइए देखते हैं कैसे निकलती है पानी पूरी। सबसे पहले हमें स्टार्ट बटन को दबाना है और यहाँ दिखाएगा पैसा सिलेक्ट करें, तो यहाँ से हमें पैसे को सिलेक्ट करना है और सीधे एंटर बटन को दबाना है।